हमारे चिकन का फाइनल लुक देखिए आज हम चिकन बना रहे हैं। चलिए उसके मसाला के बारे में जानते हैं। चिकन में प्याज, मिर्ची, लहसुन, टमाटर लगेगा और मसाला में लहसुन, तेज़पत्ता, सूखा मिर्ची, गोलकी, दालचीनी, जीरा और सूखा धनिया मसाले में डालना है। कढ़ाई अब गरम हो गया है, अब तेल डालेंगे इसमें। और अब हम थोड़ा नमक डालेंगे। नमक डालने से थोड़ा टेस्ट बढ़ता है। अब इसको थोड़ा गरम होने देंगे। अब ये सब हम मसाला डालेंगे। ये सब जो आपको दिखाई थी, दालचीनी, गोलकी, जीरा, सूखा मिर्ची और तेज़पत्ता, ये सब हम तेल में डालेंगे। और लहसुन, अक्खा लहसुन आपको डालना हो तो डाल सकते हैं, नहीं भी डाल सकते हैं। अब हम डालते हैं। देखिए कढ़ाई गरम हो गया है। अब इसको थोड़ा और गरम होने देते हैं। अब इसमें हम लहसुन डाल देंगे। बस इसको थोड़ा फ्राई कर लेते हैं, फिर मसाला डालेंगे। अब फिर प्याज डालेंगे। अब इसको थोड़ा भुनने देते हैं। अब हमारा मसाला भुन गया है, अब प्याज डालेंगे। अब इसको थोड़ा फ्राई कर लेंगे। प्याज जब तक लाल नहीं होता है तब तक हम इसे चलाते रहेंगे। लाल होने के बाद डालेंगे मसाला इसमें। अब थोड़ी देर के लिए इसको छोड़ देते हैं। देखिए प्याज पूरी तरह से लाल हो चुका है। अब इसमें हम मसाला डालेंगे। जो जो आपको बताया था मैंने, लहसुन, हरी मिर्ची और जीरा, साबुत धनिया, अक्खा धनिया, और बस। अब इसमें हम मसाला डालेंगे और साथ में 2-3 गोलकी भी डाल सकते हैं। आप लोग की मर्जी, आप डाल भी सकते हैं, नहीं भी डाल सकते, लेकिन हमने डाला है। अब डालेंगे इसमें हल्दी। अब अपने हिसाब से हल्दी मसाला डाल सकते हैं। हल्दी डालेंगे, फिर गरम मसाला डालेंगे। फिर डालेंगे चिकन मसाला। अब इसको थोड़ा चलाएंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आया है।
अब इसमें हम नमक डालेंगे। अपने हिसाब से आप लोग नमक डाल सकते हैं। अब थोड़ी देर इसको चला लेंगे कि वो नीचे चिपके ना। आप लोग को अगर लाल मिर्ची पाउडर डालना है तो आप लोग डाल सकते हैं, लेकिन हमने नहीं डाला है लाल मिर्ची पाउडर, क्योंकि इसमें हरी मिर्ची डाला है और सूखी मिर्ची भी डाला गया है, इसलिए तीखा हो जाएगा ज़्यादा। इसलिए आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। अब मसाला घोर के थोड़ा सा पानी डालेंगे इसमें। मसाला में जो लगा रहता है वो थोड़ा सा पानी डालेंगे। अब थोड़ा इसको चला लेंगे। अब चला के इसको थोड़ी देर ढक देंगे। थोड़ा ढक्कन हटा कर चला लेते हैं। देखिए, देखने में कितना सुंदर लग रहा है, तो सोचिए कि खाने में कितना अच्छा होगा। और आप लोग भी बना के ट्राई करिए और कमेंट करके बताइए कि मेरा ये रेसिपी कैसा था। जो हमने टमाटर काटा था वो डाल देते हैं इसमें। थोड़ा चला लेते हैं। अब थोड़ा टमाटर को गलने देते हैं, फिर से ढक देते हैं। चलिए देखते हैं टमाटर गला कि नहीं। देखिए टमाटर अच्छी तरह से गल गया है। अब हम इसमें चिकन डालेंगे। थोड़ा चला लेते हैं। अब इसमें हम चिकन डाल रहे हैं। और आप लोग जितना चिकन लाएंगे उसी के हिसाब से मसाला भी डालिएगा। क्योंकि हम लोग परिवार बड़े हैं तो 1 किलो चिकन लाए हैं। आप लोग अपने हिसाब से ला सकते हैं। अब इसमें थोड़ा चला लेते हैं इसको। और आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि ये मेरा चिकन रेसिपी कैसा लगा, और आप लोग ट्राई ज़रूर करिएगा। अब इसको थोड़ा चला के ढक देते हैं वापस से। पहले अच्छे से मिला लेते हैं, क्योंकि कढ़ाई पे चिपक जाते हैं, तो उसको थोड़ा छुड़ा लेते हैं। उसके बाद अच्छे से चला के फिर ढक देंगे।
अब ढक देते हैं इसको। अब चिकन देखते हैं कैसा हुआ है, थोड़ा चला लेते हैं उसको। देखिए इसका कलर कितना सुंदर लग रहा है। फिर से ढक देते हैं इसको। चलिए देख लेते हैं कि कैसा हुआ है। अब इसको थोड़ा चला के फिर पानी डालेंगे। तेल छोड़ दिया है। देखिए दोस्तों तेल छोड़ दिया है, समझो कि सब्जी हो गया। तो इसमें थोड़ा पानी डालेंगे, उसके बाद फिर अपना सब्जी हो जाएगा। देखिए इसका कलर कितना सुंदर लग रहा है। और हमने पानी गरम कर लिया है कि जल्दी हो जाए। आप गरम भी कर सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं, ठंडा भी डाल सकते हैं, गरम भी डाल सकते हैं। गरम डालने से जल्दी हो जाएगा, इसलिए हमने गरम डाला है। अब अपने हिसाब से पानी डाल सकते हैं। थोड़ा इसको चला लेते हैं। अब इसको फिर से ढक देते हैं, थोड़ा पानी में उबाल आ जाए। देखिए हमारा सब्जी हो गया है, थोड़ा देख लेते हैं इसको। देखिए कितना अच्छा खुशबू आ रहा है और कलर भी कितना सुंदर है। बस हम लोग का सब्जी हो गया। अपने हिसाब से आप लोग अपने हिसाब से रख सकते हैं। रस्सा रखना हो तो फिर ज़्यादा गिल्ला कर सकते हैं या फिर सूखा भी रख सकते हैं। लेकिन हमारा हो गया, अब गैस बंद कर देते हैं। चलिए अब फाइनल आपको लुक दिखाते हैं, हमारे चिकन का फाइनल लुक देखिए। और आप लोग टेस्ट करके बताइए कैसा है, और आप लोग ट्राई। हमारे चिकन का फाइनल लुक देखिए आज हम चिकन बना रहे हैं। चलिए उसके मसाला के बारे में जानते हैं। चिकन में प्याज, मिर्ची, लहसुन, टमाटर लगेगा। और मसाला में लहसुन, तेजपत्ता, सूखा मिर्ची, गोलकी, दालचीनी, जीरा और सूखा धनिया मसाले में डालना है। कढ़ाई अब गरम हो गया है, अब तेल डालेंगे इसमें। और अब हम थोड़ा नमक डालेंगे, नमक डालने से थोड़ा टेस्ट बढ़ता है। अब इसको थोड़ा गरम होने देंगे। अब ये सब हम मसाला डालेंगे, ये सब जो आपको दिखाई थी, दालचीनी, गोलकी, जीरा
सूखा मिर्ची और तेज़पत्ता, ये सब हम तेल में डालेंगे। और लहसुन, अक्खा लहसुन, आपको डालना हो तो डाल सकते हैं, नहीं भी डाल सकते हैं। अब हम डालते हैं। देखिए कढ़ाई गरम हो गया है। अब इसको थोड़ा और गरम होने देते हैं। अब इसमें हम लहसुन डाल देंगे। बस इसको थोड़ा फ्राई कर लेते हैं, फिर मसाला डालेंगे। प्याज अब फिर प्याज डालेंगे। अब इसको थोड़ा भुनने देते हैं। अब हमारा मसाला भुन गया है। अब प्याज डालेंगे। अब इसको थोड़ा फ्राई कर लेंगे। प्याज जब तक लाल नहीं होता है तब तक हम इसे चलाते रहेंगे। लाल होने के बाद डालेंगे मसाला इसमें। अब थोड़ी देर के लिए इसको छोड़ देते हैं। देखिए प्याज पूरी तरह से लाल हो चुका है। अब इसमें हम मसाला डालेंगे। जो जो आपको बताया था मैंने, लहसुन, हरी मिर्ची और जीरा, साबुत धनिया, अक्खा धनिया, और बस। अब इसमें हम मसाला डालेंगे और साथ में 2-3 गोलकी भी डाल सकते हैं। आप लोग की मर्जी, आप डाल भी सकते हैं, नहीं भी डाल सकते, लेकिन हमने डाला है। अब डालेंगे इसमें हल्दी। अब अपने हिसाब से हल्दी मसाला डाल सकते हैं। हल्दी डालेंगे, फिर गरम मसाला डालेंगे। फिर डालेंगे चिकन मसाला। अब इसको थोड़ा चलाएंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आया है। अब इसमें हम नमक डालेंगे। अपने हिसाब से आप लोग नमक डाल सकते हैं। अब थोड़ी देर इसको चला लेंगे कि वो नीचे चिपके ना। आप लोग को अगर लाल मिर्ची पाउडर डालना है तो आप लोग डाल सकते हैं, लेकिन हमने नहीं डाला है लाल मिर्ची पाउडर, क्योंकि इसमें हरी मिर्ची डाला है और सूखी मिर्ची भी डाला गया है, इसलिए तीखा हो जाएगा ज़्यादा। इसलिए आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। अब मसाला घोर के थोड़ा सा पानी डालेंगे इसमें।
मसाला में जो लगा रहता है वो थोड़ा सा पानी डालेंगे। अब थोड़ा इसको चला लेंगे। अब चला के इसको थोड़ी देर ढक देंगे। थोड़ा ढक्कन हटा कर चला लेते हैं। देखिए देखने में कितना सुंदर लग रहा है, तो सोचिए कि खाने में कितना अच्छा होगा। और आप लोग भी बना के ट्राई करिए और कमेंट करके बताइए कि मेरा ये रेसिपी कैसा था। जो हमने टमाटर काटा था वो डाल देते हैं इसमें। थोड़ा चला लेते हैं। अब थोड़ा टमाटर को गलने देते हैं, फिर से ढक देते हैं। चलिए देखते हैं टमाटर गला कि नहीं। देखिए टमाटर अच्छी तरह से गल गया है। अब हम इसमें चिकन डालेंगे। थोड़ा चला लेते हैं। अब इसमें हम चिकन डाल रहे हैं। और आप लोग जितना चिकन लाएंगे उसी के हिसाब से मसाला भी डालिएगा। क्योंकि हम लोग परिवार बड़े हैं तो 1 किलो चिकन लाए हैं। आप लोग अपने हिसाब से ला सकते हैं। अब इसमें थोड़ा चला लेते हैं इसको। और आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि ये मेरा चिकन रेसिपी कैसा लगा, और आप लोग ट्राई ज़रूर करिएगा। अब इसको थोड़ा चला के ढक देते हैं वापस से। पहले अच्छे से मिला लेते हैं, क्योंकि कढ़ाई पे चिपक जाते हैं, तो उसको थोड़ा छुड़ा लेते हैं। उसके बाद अच्छे से चला के फिर ढक देंगे। अब ढक देते हैं इसको। देखते हैं कैसा हुआ है, थोड़ा चला लेते हैं उसको। देखिए इसका कलर कितना सुंदर लग रहा है। फिर से ढक देते हैं इसको।
हुआ है। अब इसको थोड़ा चला के फिर पानी डालेंगे। देखिए तेल छोड़ दिया है। देखिए दोस्तों, तेल छोड़ दिया है, समझो कि सब्जी हो गया। तो इसमें थोड़ा पानी डालेंगे, उसके बाद फिर अपना सब्जी हो जाएगा। देखिए इसका कलर कितना सुंदर लग रहा है। और हमने पानी गरम कर लिया है कि जल्दी हो जाए। आप गरम भी कर सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं, ठंडा भी डाल सकते हैं, गरम भी डाल सकते हैं। गरम डालने से जल्दी हो जाएगा, इसलिए हमने गरम डाला है। अब अपने हिसाब से पानी डाल सकते हैं। थोड़ा इसको चला लेते हैं। अब इसको फिर से ढक देते हैं, थोड़ा पानी में उबाल आ जाए। हमारा सब्जी हो गया है, थोड़ा देख लेते हैं इसको। देखिए कितना अच्छा खुशबू आ रहा है और कलर भी कितना सुंदर है। बस हम लोग का सब्जी हो गया। अपने हिसाब से आप लोग अपने हिसाब से रख सकते हैं। रस्सा रखना हो तो फिर ज़्यादा गिल्ला कर सकते हैं या फिर सूखा भी रख सकते हैं। लेकिन हमारा हो गया, अब गैस बंद कर देते हैं। चलिए अब फाइनल चिकन का फाइनल लुक देखिए, और आप लोग टेस्ट करके बताइए कैसा है। और आप लोग ट्राई